First of all, I will show you the articles. What are the articles needed for this nasogastric intubation? The articles are, first of all, you will need a sterile gloves because you have to maintain aseptic techniques throughout the procedure. आपको पूरे procedure में aseptic technique का use करना है to prevent the cross infection, to prevent the transmission of infection. You will need a rice tube. This rice tube is of 16 French. This is a 50 ml syringe. You will need this syringe just to confirm whether where you have placed the rice tube and for giving the feeding also. Indications for this procedure are comatose patients, mechanically ventilated patients, elderly or disoriented patients, patients who cannot maintain adequate oral nutrition, or patients who have undergone any surgery. The contraindications are patients with facial paralysis or surgery, esophageal tumors or tracheoesophageal fistula and surgery, laryngectomy, skull fractures, head and neck surgery, tracheostomy, patients with esophageal varices and alkaline ingestion. First of all, putting this rice tube, you have to measure at what place or at what point you have to insert this rice tube. How we are going to measure this, I have already told you in the previous video. Tip of the nose pe rakke rice tube ko ear lobe tak aur ear lobe se leke xiphoid process of the sternum tak hum measure karenge. Jahan pe bhi hamara measurement aa raha hai, wahan pe aap ek tape laga lijiye ya marking kar lijiye, wahan tak aapko insert karna hai. Before inserting this, position of the patient should be, you can make the patient lie supine in position, you can make the head elevated up to 30 degree or 45 degree. Next, you will lubricate this rice tube so that you can insert it very smoothly. Now, after lubricating this rice tube, how you are going to insert this? You are going to insert this like this. Slowly insert this, don't forcefully push the rice tube. You have to slowly insert the rice tube and make sure that you mark the point where you have to insert. Always make sure that this rice tube does not coils inside the patient's mouth. जो rice tube होती है आपको check करना है, when you are inserting this rice tube, make sure ये जो rice tube होती है patient के mouth में coil ना करे. Also, when you have inserted at least half of the rice tube, ask the patient to sip water. क्योंकि जब patient sips of water लेगा, patient का swallow reflex start होगा, तो उस time पे rice tube हम बहुत easily डाल सकते हैं. जो भी आपने मार्किंग किया था वहां तक जब आप इंसर्ट कर लेंगे, नाउ यू हैव टू सिक्योर द राइस ट्यूब. लेकिन सिक्योर करने से पहले यू हैव टू चेक वेदर द राइस ट्यूब हैज बीन इंसर्टेड प्रॉपरली इन द डिजायर्ड प्लेस और नॉट. जहां तक हमें इंसर्ट करना था, स्टमक तक राइस ट्यूब पहुंचा है या नहीं पहुंचा है, ये आपको चेक करना है. इसको चेक करने के कुछ टेक्निक्स होते हैं. टेक्निक नंबर फर्स्ट है कि टेक अ सिरिंज एंड यू विल फोर्सफुली पुश एयर इन टू दिस राइस ट्यूब. Just moment, at the same moment you have to hear or you have to auscultate the gushing of sound in the epigastric region by placing a stethoscope. ठीक है, तो after placing this rice tube, you have to insert air in this rice tube. Rice tube में हम air forcefully push करेंगे. जिस time पर हम air push करेंगे, make sure कि same moment पे at the same time you place a stethoscope on the epigastric region and check the gushing of sound. अगर gushing of sound वहाँ सुनाई दे रहा है, that means जो राइस ट्यूब है हमारा वो स्टमक में ही है. अगर गशिंग ऑफ साउंड नहीं सुनाई दे रहा है, दैट मीन्स राइस ट्यूब इज नॉट इन द स्टमक, इट इज इन द ट्रेकिया. द मोमेंट आई विल पुश एयर इन थ्रू दिस, द मोमेंट यू हैव टू प्लेस स्टेथोस्कोप ऑन द एपिगैस्ट्रिक रीजन. ठीक, इस तरह से आप फोर्सफुली पुश करोगे. ठीक है, अगर वहाँ गशिंग ऑफ साउंड सुनाई दे रहा है, तो दैट मीन्स हाँ, राइस ट्यूब जो है हमारा स्टमक में है, तो हम स्टमक फिर ये निकाल के जो है सिक्योर कर देंगे. उसके बाद ऑलवेज मेक श्योर वेन एवर यू टेक आउट द सिरिंज, यू जस्ट क्लैम्प दिस. इसको क्लैम्प कर लेना इस तरह से क्लैम्प करके सिरिंज निकालिए. ये हो गई फर्स्ट टेक्निक. सेकेंड टेक्निक इज यू कैन टेक अ बोल ऑफ वाटर एंड प्लेस दिस एंड इन टू द बोल ऑफ वाटर. अगर बोल ऑफ वाटर में बबल फॉर्मेशन हो रहा है, दैट मीन्स राइस ट्यूब हैज बीन रॉन्गली इंसर्टेड, दैट मीन्स राइस ट्यूब इज इन द ट्रेकिया. अगर बबल फॉर्मेशन नहीं हो रहा है, दैट मीन्स राइस ट्यूब इज इन द स्टमक. थर्ड टेक्निक ये है कि आप गैस्ट्रिक कंटेंट एस्पिरेट करके देख सकते हो. यू कैन टेक अ सिरिंज 50 ml की, आप एक सिरिंज लीजिए, राइस ट्यूब ओपन करिए क्लैम्प करते हुए. ठीक है, क्योंकि ओपन करेंगे एयर एंट्री होगी, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए आप इस तरह से क्लैम्प करोगे. इस तरह से क्लैम्प करिए, ओपन द राइस ट्यूब, अटैच द सिरिंज इन टू द फनल, दिस इज नोन एज फनल. देन आप इसको एस्पिरेट करिए. अगर गैस्ट्रिक कॉन्टेंट वापस आ रहा है, इफ द गैस्ट्रिक कॉन्टेंट इज विजिबल टू यू, दैट मीन्स द राइस ट्यूब इज correctly placed in the stomach, otherwise the rice tube is in the trachea.
ऑल्सो आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट राइस ट्यूब में एक रेडियो ओपेक लाइन होती है. ये रेडियो ओपेक लाइन जो होती है एक्सरे में विजिबल होती है, जिससे आप कंफर्म कर सकते हो कि वेदर आपने राइस ट्यूब जो है ट्रेकिया में इंसर्ट कर दिया है या राइस ट्यूब स्टमक में इंसर्टेड है. तो ये कुछ टेक्निक्स होती है. अब नाउ आई विल टेल यू हाउ टू गिव द फीडिंग और हाउ टू गिव फीडिंग थ्रू दिस राइस ट्यूब. तो बिफोर गिविंग फीडिंग यू ऑलवेज मेक श्योर दैट योर पेशेंट हेड इज एलिवेटेड. आपने जो है पेशेंट को सही पोजिशन प्रोवाइड की है. मेक श्योर की जो है 30 degree या 45 degree आपने बेड एलिवेट कर दिया है. बिफोर गिविंग फीडिंग ऑलवेज मेक श्योर कर लेना की वेदर जो राइस ट्यूब है आपने सही इंसर्ट किया था वो अभी भी सिक्योर्ड है, फिक्स्ड है या नहीं है. तो इस चीज को हमेशा ध्यान में रखिएगा, इस चीज को हमेशा चेक कर लीजिएगा. एक चीज और हमेशा ध्यान रखिएगा कि राइस ट्यूब जो है आपके पेशेंट के माउथ में कॉइल तो नहीं हो गई है. ठीक है, ये चीज हमेशा ध्यान रखना और ये चीज हमेशा चेक कर लेना फीड देने से पहले. सेकंड थिंग दैट यू कैन चेक इज वेदर द राइस ट्यूब इज इन द स्टमक और नॉट. तो यू कैन चेक दिस विद द सेम टेक्निक्स दैट आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू. नाउ बिफोर गिविंग फीडिंग ऑलवेज एलिवेट द पेशेंट हेड साइड. यू कैन एलिवेट अप टू 30 degree और 45 degree. बिफोर गिविंग द फीडिंग ऑलवेज एस्पिरेट द प्रायर गैस्ट्रिक कॉन्टेंट. अगर 30 ml तक गैस्ट्रिक कॉन्टेंट आ रहा है देन यू डोंट नीड टू गिव फीडिंग. इफ द गैस्ट्रिक कॉन्टेंट इज लेस देन 30 ml और 50 ml देन यू कैन गिव द फीडिंग. क्या करना है, राइस ट्यूब लोगे, इसको क्लैम्प करोगे इस तरह से, क्लैम्प हो गया ठीक, इसको ओपन करेंगे, सिरिंज अटैच करेंगे फनल में. यू विल एस्पिरेट द गैस्ट्रिक कॉन्टेंट. इफ द गैस्ट्रिक कॉन्टेंट इज मोर देन 30 ml और मोर देन 50 ml डोंट गिव द फीड. बट इफ द गैस्ट्रिक कॉन्टेंट दैट यू हैव एस्पिरेटेड इज लेस देन 30 ml यू कैन श्योरली गिव द फीड. सो आफ्टर दिस क्लैम्प दिस, क्लोज दिस एंड डिस्कार्ड दिस गैस्ट्रिक कॉन्टेंट. अब फीड कैसे देंगे, हमारे पास फीड है, जो भी हमारी फीड है वो हम फीडिंग कप में ले लेंगे अकॉर्डिंग टू द मेजरमेंट वॉट एवर द डॉक्टर इज एडवाइस. आरटी फीड 250 ml और आरटी फीड 300 ml वॉट एवर द डॉक्टर इज एडवाइस अकॉर्डिंग टू दैट यू कैन टेक द फीड और यू कैन पुट द फीड इन दिस फीडिंग कप. अटैच द सिरिंज. अटैच करने के बाद इस तरह से क्लैंप कर लेना ठीक है, जस्ट टू प्रिवेंट द एंट्री ऑफ एयर. ऑलवेज कीप द सिरिंज और ऑलवेज कीप दिस एट योर आई लेवल. वेन एवर यू आर फीडिंग जस्ट कीप दिस एट योर आई लेवल. Take the feed and you will pour feed like this. Whenever you are pouring feed, make sure that you unclamp this. Pour the feed like this and you give the feeding like this at your eye level. Last mein, after giving the feed, you can pour some amount of water and you can clear the rice tube. Ke baad isko hata denge. Theek hai? Is tarah se rice tube jo hai clear ho jayega. फीड देने के बाद में जस्ट एलिवेट द पेशेंट्स हेड अप टू 30 degree और 45 degree फॉर सम टाइम. आफ्टर दैट ओनली यू कैन प्लेस द पेशेंट इन सुपाइन पोजीशन. ऑफर अ माउथ वॉश, क्लीन द फेस एंड हैंड्स, रिमूव द मैकिंटॉश एंड टॉवल, मेक द पेशेंट कंफर्टेबल इन बेड, टेक ऑल द आर्टिकल्स टू द यूटिलिटी रूम एंड डिस्कार्ड द वेस्ट. क्लीन देम विद अ सोप एंड वाटर एंड रिप्लेस देम. वॉश हैंड्स, रिकॉर्ड द प्रोसीजर अलॉन्ग विद डेट, टाइम, अमाउंट ऑफ फीड इन द इनटेक एंड आउटपुट चार्ट.